अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमदर्द से दवाखाना पाकिस्तान की तरफ से हकीम प्रोफेसर नज़ीर अहमद चौधरी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारी ये कावश अच्छी लगती होगी और आप हमारी वीडियोस को पसंद भी करते हैं, लाइक करते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि आप हमारी वीडियोस को बड़े गौर के साथ सुनते हैं, उनको देखते हैं। नाज़रीन, आज हम एक नए मसले के साथ आपके सामने एक बार फिर हाज़िर हैं। हुपिंग काफ, जिसको काली खांसी कहा जाता है, ये एक मर्ज़ है। अमूमन बच्चों में ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन उम्र के किसी भी हिस्से में ये मर्ज़ हो सकता है। ये नाज़रीन फेफड़ों का मर्ज़ है। इसमें होता ये है कि अमूमन 2 साल से लेकर 8 साल के बच्चों को ये ज़्यादा होता है, लेकिन इससे बड़ी उम्र के बच्चों को भी ये हो जाता है। नाज़रीन, ये वो मर्ज़ है कि जिसको एक दफ़ा हो जाए उसको दोबारा ज़िंदगी में ये मर्ज़ दोबारा नहीं होता ये है कि सांस की नालियों में गलीज़ बलगम यानी मोटा गाढ़ा बलगम जो है वो चिपट जाता है, जिससे शदीद खांसी आती है। क्योंकि फेफड़े जो हैं इन्हें बाहर निकालने की कोशिश करने का अमल बार बार दोहराते हैं, जिससे खांसी के दौरे की शक्ल इख्तियार हो जाती है। खांसी के दौरे से कबल गले में सरसराहट या खराश महसूस होती है, फिर खांसी आती है। नज़ला के साथ हल्का सा बुखार भी हो जाता है। मरीज़ खांसते खांसते बेदम हो जाता है। चेहरा खांसते खांसते सुर्ख नीलगू माइल हो जाता है। आंखें जो ऐसे होती हैं जैसे बाहर आ रही हों। कभी बोलो ब्रास में भी खता हो जाता है, यानी वो निकल जाता है। शिद्दत मर्ज़ में नाक या कान से खून भी आ सकता है और अंदर की तरफ सांस खींचने से ऐसी आवाज़ महसूस होती है जैसे कुछ सीटी बज रही हो। अक्सर उल्टी आ जाती है, जिससे लेसदार रतूबत खारिज हो जाती है। खांसी रुकने पर मरीज़ सेहतमंद मालूम होता है। दिन की निस्बत रात को ये तकलीफ़ ज़्यादा होती है और ज़ोर पकड़ती है। इब्तदाई मराहल में खांसी की तशख़ीस मुश्किल है। सिर्फ ज़ाहिरी बहार और हल्की खुश्क खांसी होती है। नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है। सर दर्द और आंखों पर सोजिश हो जाती है। दूसरे दौरे में खांसी शदीद और तेज़ हो जाती है। खांसते वक्त अंदर की तरफ हूक काफ काली खांसी कहते हैं, क्योंकि वहाँ पे सीटी की आवाज़ आ रही होती है। फिर मरीज़ को लगातार खांसी के दौरे पड़ते रहते हैं। सांस रुक रुक कर आती है। बाज़ दफ़ा हुपिंग काफ आवाज़ आती है, इसलिए उसे मरीज़ के जिस्म में ऑक्सीजन कम हो जाती है, जिससे सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। मरीज़ बेहोश होकर गिर पड़ता है। ज़ुबान ज़ख्मी भी हो जाती है और जल्द का रंग नीला स्याह भी हो सकता है। अगर रतूबत हल्क में दाखिल होकर जमा हो जाए तो मरीज़ को निमोनिया की शिकायत भी हो सकती है। नाज़रीन, मरीज़ जब ठीक होना शुरू होता है, इसको भूख महसूस होती है। मरीज़ की सुस्ती और काली महसूस होती है। उज़लात, जिस्म ढीले पड़ जाते हैं। मरीज़ को बेख्वाबी सी होती है। खांसी की शिद्दत कम हो जाती है। तंदुरुस्त होने के बाद मरीज़ को फ़ौरन दिमागी और जिस्मानी काम करने को दिल नहीं चाहता और हल्की ग़िज़ा लेनी चाहिए। नाज़रीन, इसमें आप इस चीज़ को मद्देनज़र रखेंगे कि कभी भी हैवी ग़िज़ा जो है खांसी के दौरान आप नहीं लेंगे, क्योंकि इसमें उल्टी आने के भी चांसेस होते हैं। सर्द खुश्क सियाह का कसरत से इस्तेमाल और ठंडी आबो हवा में रहने से ये खांसी ज़्यादातर होती है। वैसे तो ज़िंदगी में एक दफ़ा होती है, उसके बाद दोबारा नहीं होती। नाज़रीन, अगर हम इसको देखें नज़रिया मुफरदुल अज़ा से, तो ये उज़लाती साबी तरीक़ का मर्ज़ है। इसका इलाज उज़लाती गुद्दी तरीक़ से किया जाएगा। उज़लाती साबी तरीक़ जो है वो है खुश्क सर्द, तो आप इसको खुश्क गर्म और गर्म खुश्क जो मिजाज है उसमें आप इसका इलाज करेंगे। गर्म तर में भी आप इसका इलाज कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको शिफा देगा। आइए मैं आपको नुस्खा भी बता देता हूँ, जो कि आपको आसानी से अवेलेबल है मार्केट से। क्रुस्कोल सिरप है, इसका 1 चम्मच बच्चे इस्तेमाल करेंगे और 2 चम्मच बड़े इस्तेमाल करेंगे दिन में 3 दफ़ा। इस तरह से टाइफेक्स प्लस एक शरबत है, टाइफेक्स प्लस, ये करशी का है। वैसे तो ये टाइफाइड फीवर के लिए इस्तेमाल करवाया जाता है, लेकिन काली खांसी में भी ये बहुत फ़ायदा करता है। तो ये 2 किस्म के शरबत हैं नाज़रीन, क्रुस्कोल सिरप और टाइफेक्स प्लस सिरप। ये 2 किस्म के शरबत हैं। 2-2 चमचे बड़े लेंगे, 1-1 चम्मच छोटे बच्चे इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ अपनी ग़िज़ा का ख़ास ख्याल रखें। सख्त चीज़ों से और हैवी चीज़ों से गुरेज़ करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको शिफा देगा। उम्मीद है आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नाज़रीन, जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो पहली फुर्सत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको मज़ीद मालूमात चाहिए हो तो हमारे वेबसाइट पेज www.hsdpark.com को एक बार लाजमी विज़िट करें। वहाँ पे हमारे तमाम तर कॉन्टैक्ट्स आपको मिल जाएंगे। नाज़रीन, अगली वीडियो और अगले टॉपिक के आने तक हमें इजाज़त दें। अल्लाह ताला आपका आमीन नासर हो। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।